अच्छा, सिर्फ थोड़ा सा दिखाऊंगा, ध्यान से देखना। वो अपने परों को फैलाए चोंच आसमान की तरफ की और नाचने लगा। लोमड़ी उसके डांस पर दाद देने लगी और तालियां बजाने लगी। कुछ लम्हे बाद जब लल्लू कौवा डांस में इतना मगन हो गया तो फिर लोमड़ी ने तेजी से आम उठाया और भाग गई। पहाड़ों के बीच एक सब्ज घना जंगल था, जहां हर सुबह सूरज की नर्म रोशनी दरख्तों के पत्तों पर चमकती और हवा में खुशबू बिखर जाती। परिंदे चहचहाते, नदी के पानी की मध्यम आवाज गूंजती और सबके दिलों में नया जोश आता। उसी जंगल में तीन दोस्त रहते थे, मानो चिड़िया, नटखट तोता और लल्लू कौवा। लल्लू कौवा स्याह चमकदार पर रखता था, मगर मिजाज से कुछ आलसी था। मानो चिड़िया मेहनती, समझदार और हमेशा खुश रहने वाली थी। और नटखट तोता, अरे वो तो बातों का बादशाह था, हंसाता, छेड़ता, मगर दिल से बहुत नेक। एक सुबह जंगल में हल्की हवा चल रही थी। मानो चिड़िया अपने घोंसले के दहाने पर आकर बोली, अरे नटखट भैया, आज तो बड़ी भूख लग रही है। कल से एक दाना भी नहीं मिला। नटखट तोता एक दरख्त की शाख पर आकर बोला, हाँ मानो बहन, मेरे पेट में तो चिड़िया नाच रही हैं। लगता है आज हमें जल्दी निकलना होगा। तभी दरख्त के ऊपर से लल्लू कौवे ने नींद में आंख मलते हुए कहा, ओहो, तुम दोनों सुबह सुबह कहाँ शोर मचा रहे हो? अभी तो सूरज पूरा भी नहीं निकला, थोड़ा आराम करने दो। लल्लू भैया, आराम बाद में करना, पहले कुछ दाना तलाश करो। अगर आज भी लेट हो गए तो सारा दाना दूसरे परिंदे ले जाएंगे। हाँ लल्लू, जल्दी आ जाओ, नहीं तो तुम्हारे हिस्से का नाश्ता खत्म। लल्लू कौवा उठा और सुस्ती से बोला, तुम लोग जाकर देख लो ना, मैं बस 5 मिनट तक आता हूँ। तुम दाना ले आओ, मैं घोंसला देख लेता हूँ। फिर मानो चिड़िया और तोता एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। फिर वही पुरानी बात, लल्लू भैया कभी नहीं सुधरेंगे। मानो चिड़िया और नटखट तोता जंगल के अंदर निकल गए। कभी वो घास में कुछ चुगते, कभी किसी दरख्त के नीचे झांकते। आखिरकार एक खुले मैदान में उन्हें छोटे छोटे दाने पड़े मिल गए। अरे तोते भैया, देखो, ये तो ताज़ा दाने हैं। हाँ, लगता है किसी किसान ने फसल से झाड़ कर गिराए हैं। आओ मानो, जल्दी खा लेते हैं, बाद में दूसरों को पता चल गया तो खत्म हो जाएंगे। हाँ, बस थोड़े रख लेते हैं, कुछ लल्लू भैया के लिए भी। फिर वो दोनों पेट भरकर खाते हैं, मगर लल्लू कौवा नहीं आया। उधर लल्लू कौवा घोंसले में सोया रहा। जब जागा तो दोपहर हो चुकी थी। पेट में चूहे दौड़ने लगे थे। ओहो, अब तो वाकई भूख से बुरा हाल हो गया है। मानो और नटखट तो पता नहीं कब के जा चुके होंगे। वो आसमान की तरफ देखता है, प्यासे से अंदाज में बोलता है, चलो देखता हूँ, कुछ मिल जाए तो। फिर लल्लू कौवा इधर उधर उड़ता है, कभी किसी टहनी पर बैठता है, कभी जमीन पर उतरता है, मगर जंगल में दाने नाम की कोई चीज ही नहीं बची थी। काफी देर तक तलाश के बाद एक दरख्त के नीचे एक पका हुआ आम पड़ा हुआ चमक रहा था। लल्लू की आंखों में चमक आ गई। वाह, ये तो सोने पे सुहागा है, आज किस्मत जाग गई। वो झपटकर आम के पास आया और उसे पकड़ लिया। अब मजा आएगा, ये आम तो किसी बादशाह के लायक लगता है। लल्लू वो आम लेकर अपने घोंसले की तरफ उड़ने लगा। रास्ते में एक झाड़ी के पीछे एक भूखी लोमड़ी छुपी बैठी थी। उसकी आंखों में चमक आई। ये कौवा तो आम लिए जा रहा है, कितना रसीला लग रहा है वो आम। लोमड़ी के मुंह में पानी भर आया। उसने फौरन लल्लू कौवे को रोकने के लिए मीठी आवाज में कहा, अरे वाह, क्या शान है तुम्हारी, काले मोती जैसे पर, चमकती चोंच, और वो आम तुम पर कैसा जच रहा है। लल्लू कौवे ने चौंक कर बोला, अरे अरे, तुम कौन हो? मैं तुम्हारी पुरानी दोस्त हूँ लल्लू भाई। सुना है तुम जंगल के सबसे अच्छे डांसर हो, आज तो देखने का मौका मिल गया। लल्लू ये सुनकर सीना तान कर खड़ा हो गया।
तुमने सच सुना है, मैं वाकई अच्छा डांस करता हूँ। तो फिर जरा एक छोटा सा डांस दिखा दो ना, तुम्हारे डांस पर तो सारे जानवर दीवाने हैं। लल्लू कौवे ने खुश होकर आम एक तरफ रखा और बोला, अच्छा, सिर्फ थोड़ा सा दिखाऊंगा, ध्यान से देखना। वो अपने परों को फैलाए चोंच आसमान की तरफ की और नाचने लगा। लोमड़ी उसके डांस पर दाद देने लगी और तालियां बजाने लगी। कुछ लम्हे बाद जब लल्लू कौवा डांस में इतना मगन हो गया तो फिर लोमड़ी ने तेजी से आम उठाया और भाग गई। लल्लू कौवा चंद लम्हे तक नाचता रहा, फिर जब सांस लेने को रुका तो बोल उठा, अरे वाह, आज तो मजा आ गया। चलो अब अपना मीठा आम खा लूं। वो जैसे ही पीछे मुड़कर देखता है तो आम तो वहां पर था ही नहीं। अरे मेरा आम कहाँ गया, मेरा आम। उसने इधर उधर देखा लेकिन कुछ नहीं था। अरे ये क्या, मेरा आम कोई ले गया। लल्लू कौवे की आंखों में आंसू आ गए। हाय मेरी किस्मत, भूख भी लगी थी, आम भी गया। कुछ देर बाद मानो चिड़िया और नटखट तोता वहां आ गए। मानो चिड़िया ने लल्लू कौवे को रोता हुआ देखा तो फौरन बोली, अरे लल्लू भैया, ये क्या, आप तो नाच रहे थे ना, अब क्यों रो रहे हैं? क्या खुशी का जश्न मनाया जा रहा है या कोई गम का? मानो बहन, वो मेरा आम एक लोमड़ी ले गई है। वो मेरी तारीफ कर रही थी, बोली डांस दिखाओ, और जब मैं नाचने लगा वो आम खा के भाग गई। अरे लल्लू भैया, यही तो होता है जब हम तारीफों में बहक जाते हैं। हाँ लल्लू भैया, मैंने सुबह ही कहा था, वक्त पर निकल आओ, मेहनत करो, वरना भूख इंसान से गलतियां करवा ही देती है। देखो, तुम्हारी सुस्ती और लालच ने आज तुम्हारा मीठा आम छीन लिया है। लल्लू कौवे को अपने किए पर बहुत शर्मिंदगी होती है। हाँ मानो बहन, तुम बिल्कुल ठीक कहती हो, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी और अब भूखा रह गया। कोई बात नहीं लल्लू भैया, गलती सबसे होती है, मगर जो अपनी गलती मान ले वही सच्चा दोस्त होता है। चलो हमारे साथ थोड़ा सा दाना ले लो, आओ हम बांट कर खाते हैं। सच मानो बहन, आज तुमने दिल जीत लिया है। मैं वादा करता हूँ अब कभी सुस्ती नहीं करूँगा। चलो लल्लू, अब अगली बार डांस तभी करना जब आम अपने पेट में हो, जमीन पर नहीं। ये सुनकर तीनों हंसने लगे। हवा में हंसी गूंजी और शाम के सूरज की किरणें उनके परों पर चमकने लगीं। फिर अगली सुबह मानो चिड़िया, नटखट तोता और लल्लू कौवा तीनों सुबह सुबह घोंसले के बाहर जमा थे। अब लल्लू कौवा पहले वाला लल्लू कौवा नहीं रहा था। वो जो कभी दिन चढ़ने के बाद जागता था, आज खुद से सबसे पहले उड़कर बाहर आया था। अरे वाह लल्लू भैया, आज तो आप सूरज के साथ ही जाग गए, कहीं बुखार तो नहीं? लल्लू कौवा जरा शर्माते हुए बोला, नहीं मानो बहन, बस अब दिल चाहता है कि जिंदगी मेहनत से जी जाए। कल जो आम का धोखा मिला था ना, उसने आंखें खोल दी हैं मेरी। वाह वाह, ये हुई ना बात। चलो चलो लल्लू, आज साथ चलकर दाना ढूंढते हैं, तीनों मिलकर मेहनत करेंगे तो भूख भी भाग जाएगी। फिर तीनों दोस्त उड़ते हुए जंगल के अंदर पहुंचे। लल्लू अब हर चीज पर नजर रखता था, जमीन पर झांकता, दरख्तों के नीचे उतरता, कभी मानो को आवाज देता तो कभी तोते को कहता, इधर आओ, यहाँ कुछ दाने हैं। देखा नटखट भैया, हमारा लल्लू भैया अब वाकई सुधर गया है। हाँ मानो बहन, अब तो ये जंगल का सबसे मेहनती कौवा कहलाएगा। लल्लू कौवा शर्मा गया, मगर आंखों में इत्मीनान था। हाँ, बस अब कभी भूख या लालच मुझे बहकाएगी नहीं। फिर उन्होंने दिन भर दाना चुगकर थोड़ा सा जखीरा बना लिया। तीनों ने खुशी खुशी खाना खाया, पेट भरा और शाम को अपने घोंसलों की तरफ लौटे। सूरज डूब रहा था, आसमान नारंगी रंग में रंग गया था। लल्लू कौवा अकेला एक दरख्त की शाख पर बैठा नीचे बहती नदी को देख रहा था। तभी दूर से किसी के रोने की आवाज आई। कोई है, कोई मेरी मदद करे। लल्लू कौवा चौंक कर नीचे उतरा। झाड़ियों के पास जाकर देखा तो एक लोमड़ी बैठी रो रही थी।
ये वही लोमड़ी थी जिसने लल्लू कौवे का आम चुराया था। अरे तू तो वही लोमड़ी है जिसने मेरा आम खा के धोखा दिया था। तो अब यहाँ पे क्या लेने आई हो? चली जाओ यहाँ से। लल्लू 3 दिन से कुछ नहीं खाया, भूख से जान निकल रही है, मुझे कुछ दे दो। मैं जानती हूँ तुम मुझसे नाराज हो, लेकिन जरा सा कुछ खाने को दे दो खुदा के लिए। लल्लू के दिल में एक लम्हे को पुरानी बात याद आ गई। वो धोखा, वो आम, वो रोना, मगर फिर मानो चिड़िया की बात याद आई। जो अपनी गलती मान ले वही सच्चा दोस्त होता है। लल्लू कौवे ने आहिस्ता से सांस ली और नर्म लहजे से कहा, लोमड़ी, तुमने बुरा किया था, लेकिन मैं वैसा नहीं बनूंगा। मैंने सीखा है कि दोस्तों को माफ करना इंसान को बड़ा बनाता है। वो अपने परों से अपने घोंसले में रखा कुछ दाना नीचे गिराता है। ये लो, थोड़ा सा खा लो। जिंदगी में भूख से बड़ा दुश्मन कोई नहीं होता। लोमड़ी ने वो खाना खा लिया और कौवे से माफी मांगने लगी। लल्लू, मैंने तुम्हें धोखा दिया, तुम्हारा आम चुराया, तुम्हें रुलाया और आज तुम ही मेरी मदद कर रहे हो। हाँ, क्योंकि तुम्हें भूख ने नहीं, तुम्हारे लालच ने गलती करवाई थी। मैंने भी कभी सुस्ती से गलती की थी। फर्क सिर्फ इतना है कि मैंने अपनी गलती से सीख लिया। तुम भी सीख लो। लल्लू, मैं वादा करती हूँ आज के बाद कभी किसी को धोखा नहीं दूंगी। तुमने मेरा दिल को बदल दिया है। लोमड़ी बहन, जंगल में सबके लिए रिस्क है, बस नीयत साफ होनी चाहिए। अगर दिल भरा हुआ हो तो जंगल भी घर लगता है। तुम तो वाकई बड़े दिल के मालिक हो लल्लू भैया। अगली सुबह जब मानो चिड़िया और नटखट तोता आए तो उन्होंने हैरत से देखा कि लोमड़ी भी उनके साथ बैठकर दाना चुग रही थी। ये क्या लल्लू भैया, आपने तो दुश्मन को भी दोस्त बना लिया। दुश्मनी खत्म हो गई है मानो। जब कोई दिल से बदल जाए तो दुश्मन नहीं रहता। और जिस दिन हम दूसरों को माफ कर देते हैं वही दिन हमारा सबसे बड़ा जश्न होता है। लल्लू भैया, आज आप वाकई बड़े हो गए हैं। मेहनत, सच्चाई और माफी, यही असल खजाना है। फिर सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। जंगल में फिर से चहकने की आवाज़ें गूंजने लगीं। प्यारे दोस्तों, जो अपनी गलतियों से सीखता है वो ज़िंदगी में कभी नहीं हारता। मेहनत, माफ़ी और सच्चाई हमेशा कामयाबी देती है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका शुक्रिया।